الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي يسبح له ما في السماوات وما في الأرض وهو للتسبيح يليق والصلاة والسلام على نبيه الصديق الذي هو لأمته شفيق وعلى آله الذين يتوسل بهم كل غريق ويتوسل بولاية علي بن أبي طالب صلوات قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من أحب فاطمة ابنتي فهو في الجنة معي ومن أبغضها فهو في النار صلوات الله تعالى کے لاکھ احسان جو اللہ نے ہمیں حضرت محمد رسول خدا کا امتی بنایا اس سے بڑا فخر نہیں اور اللہ نے ہمیں قرآن جیسی عظیم کتاب رہنمائی کے لیے عطا کی میں نے آپ احباب کے سامنے رسول خدا کا ایک فرمان پڑھنے کا شرف حاصل کیا رسول خدا فرما رہی ہے یا سلیمانو من احبا فاطمہ جس نے فاطمہ سے محبت کی ہو سکتا تھا کہ کوئی لوگ فرامین کو چرا کر تبدیل کر دیتے یہ قید لگا کے بعد ختم کر دی کون فاطمہ ابنتی جو میری بیٹی فاطمہ ہے جو اس سے محبت کرے گا ہوا فی الجنہ وہ جنت میں جائے گا کس انداز میں جائے گا جنت میں معی میرے ساتھ جنت میں جائے گا کیونکہ مومنین کے لیے 13 جمادی الاول سے 3 جمادی ثانی تک ایام فاطمہ اور بی بی کے مجالس برپا کی جاتی ہیں اسی حوالے سے میں عرض کروں گا جناب سیدہ کے فضائل اتنی کہ میں یوں کہوں کہ جس طرح مولا علی امیر المومنین کے لیے یہ فضائل کا جملہ ملتا ہے کہ مولا کے فضائل پڑھنے کے لیے لکھنے کے لیے اگر جن و انس جمع ہو جائیں اور تمام دریا سیاہی بن جائیں اور درخت تمام کلمیں بن جائیں علی امیر المومنین کے فضائل تک نہ پہنچ سکیں گے اور جناب سیدہ فاطمہ علی امیر المومنین کا ہم کف کا مطلب یہی بنتا ہے کہ جناب سیدہ ہم پلہ ہیں اور جس طرح علی امیر المومنین کے فضائل لا تمال ہیں با کمال فضائل ہیں کہ جن کو لکھنے کے لیے جن اور انس نہیں پہنچ سکتے اسی طرح جناب سیدہ کے فضائل کو لکھنے کے لیے جن اور انس قاصر ہے اور جناب رسول خدا نے کیا کمال فرمایا ہے کہ جس نے بھی میری بیٹی فاطمہ سے محبت کی وہ جنت میں جائے گا کس انداز میں جائے گا معی میرے ساتھ ومن ابغضھا اور جس نے بھی جناب سیدہ سے بغض رکھا وہ فنار جہنم میں جائے گا اور وہ کمال ہے انسان کو موت کا ڈر ہوتا ہے انسان کو حساب و کتاب کا ڈر ہوتا ہے انسان کو حساب کا ڈر ہوتا ہے میزان کا ڈر ہوتا ہے پل صراط کا ڈر ہوتا ہے آپ پاک پیغمبر نے کتنا بہترین نسخہ عطا کر دیا فرمایا کہ اے سلیمان یاد رکھنا فاطمہ کی محبت تمہیں 100 مشکل کاموں میں کام آئے گی فرمایا کہ ان میں سے سب سے سہل و آسان کون سا ہے فرمایا کہ ینفو فی مئات موتن ایسر تلک المواتن فرمایا ان میں سے توڑے سے جو آسان ہے 100 میں سے الموت والقبر والمیزان والمحشر والصراط والمحاسبہ فمن راضیت ان ابنتی اور با کمال کیا کہ یہ جو
पोले सिराद होगा, हिसाब और किताब होगा। और यहाँ पर फरमाया कि जितनी भी वो चीजें कि जिनसे इंसान खौफ खाता है, अगर उनके दिल में मोहब्बत फातिमा रही तो वो जन्नत में जाएगा और इनका कोई खौफ ना रहेगा। लेकिन वह कमाल आगे फरमाया कि कौन जाएगा, हर बंदा जो जनाबे सैयदा से मोहब्बत रखता होगा, हर वो बंदा जो जनाबे सैयदा का नाम लेता होगा वो जन्नत में चला जाएगा। फरमाया कि नहीं, कि वो कि जिससे फातिमा राजी होगी उससे मैं रसूल राजी होगा, और जिससे मैं रसूल राजी होगा उससे अल्लाह भी राजी होगा। अजीजान गरामी, जिन लोगों को लोग राजी अल्लाह कहते हैं, फातिमा उनसे राजी नहीं। फकत एक जुमला अर्ज करके आप लोगों की जहमत तमाम, जो आज इस बेहतरीन मदर इल्मी और मदरसा में गुफ्तगु करने का शर्फ हासिल हुआ। मैं एक बात करके खत्म करूंगा। जनाबे अगर वक्त होता तो बताता कि जनाबे सैयदा के फजाइल कितनी है, फकत ये एक अरबी तरीका कार है कि अरब लोग जिस चीज को तीन मरतबा कह दें तो वो उसको करके छोड़ते हैं, अगर तीन मरतबा किसी चीज को ना कर दें तो वो उससे बाज आते हैं, कट जाएंगे, उस काम को नहीं करेंगे। जिस तरह फर्ज करें जो तलाक तीन दफा कहते हैं तो फिर तलाक हो जाती है, इसी तरह निकाह के सीगे जब बैठ जाते हैं एक तरफ अभी कबूलियत हो जाती है लेकिन तीन बार कबूल कराया जाता है। इन्हीं में से एक सिलसिला है कि अरबियों का गुफ्तगु करने का ये तरीका कार होता है, जब तीन मरतबा कह देते हैं तो उस बात पर अटल होती है बात, लेकिन यही तीन मरतबा अगर खुद पैगंबर कह दे तो फिर उस बात को कौन रोक सकेगा। अब पैगंबर ने कहा जिस जिसने भी अलवैल सुम्मलवैल अलवैल ले मन शक्का फी फजले फातिमा, जिसने भी जहन्नमी है जहन्नमी है जहन्नमी है वो शख्स जिसने फातिमा के फजाइल में जरा बराबर भी शक किया, इनकार नहीं शक किया। और आज भी यहाँ पर देख लीजिए कुछ मुफ्ती हजरात कुछ लोग ये कहते हुए नजर आएंगे कि फातिमा हक पे नहीं थी, फातिमा खता पर थी। आ देख के पैगंबर ने कितना खूबसूरत अंदाज में फरमा दिया है, अलवैल सुम अलवैल अलवैल लेमन शक्का फी फजले फातिमा, अरबी रूह से तीन मरतबा कह दिया है कि जिसने भी पैगंबर के फजाइल में शक किया उसे जनाबे फातिमा के फजाइल में शक किया, फरमाए वो जहन्नमी है जहन्नमी है जहन्नमी है, यही फातिमा थी। जब अली अमीरुल मोमिनीन फातिमा की सेहत याबी के लिए मस्जिद में बैठ के दुआ कर रहे थे, जनाब उम्मे सलमा कांपते हुए लहजे में आवाज देती है, या अली आज़रा देख फातिमा बात नहीं कर रही थी, वो जितना बड़ा शुजा था अली जो ही उठाना एक दफा फिर जमीन पर गिरा, वो जो मस्जिद में बैठे थे कहका लगा के कह रहे थे देखो अली गिरा, वो थोड़ा सा दूर था घर, करीबी मस्जिद के दीवार के साथ दीवार थी, वहां चलते चलते अली कभी जमीन पर बैठते थे कभी उठते थे कभी बैठते थे। जब दहलीज खाना को अबूर किया ना, फातिमा का जनाजा देखा, अली खुद को संभाल ना सके, वो अवामा गिर गया और जमीन पर अवाखत खेच रही थी, आके फातिमा के जनाजे पे खड़े होके वो अली कह रहे थे और तुझे अली कहता है फातिमा उठ जा, और तू भी मुझे इस दौर में और इस सख्त जमाने में अकेला छोड़ दे। मोमिनीन किराम दावत खिताब दे रहा हूं, शायर अहले बैत जनाब मौलाना आशिक हुसैन मिस्कीन साहब को कि वो तशरीफ लाएं और अपने मखसूस अंदाज में मोमिनीन को मुतवज्जे भी करें और यहाँ बुलाएं। जनाब आशिक हुसैन मिस्कीन साहब, किबला मिस्कीन साहब के बाद मारूफ मसाहिब खान जनाब सैयद मौलाना अनीस रजा नकवी साहब, और उनके बाद
किबला अल्लामा मोहम्मद हुसैन नजफी साहब के नवासे अल्लामा मलिक अम्मार रजा साहब खिताब फरमाएंगे। बर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलवात। लगता है तो सर खाना कोई नहीं खाया। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी। बर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलवात। मरहूम यूसुफ हुसैन वल्द अल्लाह वसाया खाखी सूरह फातिहा तिलावत لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد الله وبس ثواب سورتين الى روح المرحوم مذكور اللهم صل على محمد وعلى محمد رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي اللهم اجعلني عندك وجيها بالحسين عليه السلام في الدنيا والاخره اللهم لعنك عدلت امير المؤمنين اللهم لعنك عدلت الحسين واصحابه اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات يا من يفعل ما يشاء ولا يفعل ما يشاء احد غيره اللهم صل على محمد وعلى محمد صلوات ما شاء الله لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الواحد الاحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد الصلاه والسلام على سيد الانبياء والمرسلين نبي القاسم محمد وعلى وصيه وزيره وابن عمه وخليفته علي بن ابي طالب علي ذات الصلوات والسلام किराओ फिशान याली अंत मिनी विमंदला ते हारून मूसा याली अंत मिनी विमंदला ते रास मिनल जसाद लाम कलामी दमो कदमी रूहो करूही नफसो का नफस याली अंत मिनी वान अमिन का नारा है दरी अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदत अलमदिल जलीलदिल मखदूमदिल मजलूमदिल महरूमद अमीराओ से अबीहा किलाओ फिशान फातिमत बदत मिन्नी मन अदाह फकत अदानी व मन अदानी फकत अदल्ला अल्लाह दी कालत अला खबर अबीहा सुबह दलिया मसाइबन लव नहाओ सुबह दल अलिया मिसर नया अलिया आला हसन इमाम अल मासूम अल मसूम अल बसम अल जफा आला हुसैन अल मजलूम अल मकदूल अल बे अर्द करबला अम्मा बाद फकाल रहमान फिल कुरान इन्नमा यक्षल्लाह मिन इबादिहि अल उलमा सलवात। मेरे मुअज्जज़ सामीन अहबाब अहले बैत मेरे उस्ताद ज़ादे फाजिल शख्सियत तशरीफ घिन्ना हैं मोहम्मद अली अल्लामा मोहम्मद अली फाजिल साहब दे फरजंद अल्लाह इन्हें दी जिंदगी दराज फरमावे
अल्लाह किबला गुलाब अली शाह साहब दे अहले खानदान जितना टुर गए अल्लाह उन्हें दे दर्जात ही बुलंद फरमावे, उन्हें दे शागिरदान, उन्हें दे मुहिबान जितना टुर गए मुहिबीन अल्लाह दी जात उन्हें दे दर्जात बुलंद फरमावे। दोस्तों कहीं वास्ते दुआ करना खुशामद नहीं, अपना फायदा है। चंद ऐसे मकामात जिथा अल्लाह दी जात मोमिन दी दुआ रद्द नहीं फरमेंदी। रिवायात चे के परवाना जन्नत मिलवे सी, दरवाजा जन्नत जन्नत वंजन आले मोमिन रुकवे सन, मलाइका पुछन जन्नत मंगदे हावे सिकदे हावे जन्नत सामने वेंदे क्यों वे, ए आखसन सारी अल्लाह दी बारगाह शिकल तमाशे मैदान माशर ए फलां फलां बंदे जेड़े खड़े ना इन्हें को अल्लाह दी जात साडे नाल जन्नत भेजे। मलाइका पुछन इन वजह भी तुहाडे रिश्तेदार आखसन नहीं खून दे रिश्तेदार नहीं साडे ईमान दे रिश्तेदार सन, ईमान दे रिश्तेदार ते बहुत सारे खड़े न, तुसा तकसीस क्यों करेंदे हो, ए आखसन ये साडे मोहसन जदा साजा औलादा साकू भूल गया हन, असा आलम बरख पे गुजरेंदे हासे ए साडी बख्शिश दी दुआ मंगदे हन। अल्लाहुम्मा अग़फिर ले फलां, अल्लाहुम्मा अग़फिर ले आयतुल्लाह मोहम्मद हुसैन नजफी आलल्लाह मकाम हूद खुदा दर्जात बुलंद फरमावे। उन्हें अपनी किताब जादुल इबाद तहरीर फरमाए मासूम दी जबानी भाई पंजवी दफ़ा कोई बंदा पढ़े चाना अल्लाहुम्मा अग़फिर लिल मोमिनीन वल मोमिनात वल मुस्लिमीना वल मुस्लिमात ई पढ़ना ना ले दे नामा आमाल अल्लाह आदम तू घिन के ई दम ते ई दम तू घिन ते कयामत ते जितना सालहीन अंबिया औलिया आइमा हो गुजरन तमाम दी तादाद दे बराबर ई मोमिन पढ़ना ले दे नामा आमाल अल्लाह नेके दर्ज फरमे सी दर्जात ही बुलंद करे तो जो है जा खान गुनाह माफ़ है। त्रीजी रिवायत सुनो चाहूँ ज़ादुल इबाद चे कबूरे मोमिनीन दी ज़ियारत दे बाब किबला आयतुल्लाह मोहम्मद हुसैन नजफी साहब तहरीर फरमाए मासूम फरमेदन अगर तक उस सारी जरी ते आमन दा जरिया नहीं बनया नहीं आ सकदा ते साडे साले मोमिनीन दे कबूर ते लगावन तक उस सारी जरी ते आमन दा सवाब अल्लाह अता करे। मयादा जैन अलत किया किबला गुलाब अली शाह साहब करें वड़ा कौन ही मुल्तान गुजरे जेड़े ही आयो कोशिश करा है मैं ही कोशिश करा तुसाई जो किबला दी कबर ते सलाम बन के करके वजू ये किस्मत गाल जलसा ही थी आ गए ठीक की तेने इजा आबाद की दिने लेकिन कबर दा सलाम आंदे ही वास्ते हैं कोई था सुल्तानी घिन्ना से ढेर सारा शिया मैनी घर घर पड़े से बस मैं क्या आखा कहते बस मैं क्या आखा ते क्या समझा सलवात पढ़ो मोहम्मद वाले मोहम्मद दीदात बस क्या हाँ मैं ते क्या आखा जना दीद करा शर्मा वेंदा ए अहले इल्म दी शफकत चंद जुमले मैं अलवा वेंदा। मैं ओ खुश नसीब बंदा हाँ जो कस्सी मंगसी अल्लामा मौलाना सादिक हुसैन मंगसी दे जलसे ते रात इकट्ठे गुजारी से किबला गुलाब अली शाह साहब मकाम हूद रले ते मैं ओ खुश नसीब हाँ जिन्हें खुद फरमाया हा जवान तू सारे जलसे ते आवी ते तरहू दी मैं बगैर कहीं मजबूरी दे गैर हाजरी कदा नहीं की ते उन्हें दी शफका ते मर्दम शनास शख्सियत हन अल्लाह उन्हें गुजरा उन्हें दी दुआ है वतो तसीवी मजलिस दी फरमें दिया नहीं थी शेर शाह ले अस्ताना ते मैं पढ़ी मजलिस ते मैं जोर ना लाख्या ना सादा नबी उं वेले नबी हा जले वेला वेलहन हा वत मैं किबला साहब दी बारगाह जले गया फरमाने जवान मजलिस ताएं पढ़िए तुसा पढ़िए मैं के दिया सही ये तुसा जुमला पे पढ़ दे आवे जो सादा नबी उं वेले नबी हा जले वेला वेला जरा वेला ही कहे ना हाथ कहें उत्ते नबी हन हूँ मेरी जी कैफियत बनी है कोई फोटो वाला हो तो मेरा फोटो छिकया जो मेरे पसीना आ गए एरी वस्ती है सामने मैं कह दी किबला हूँ मेहरबानी करो तसी फरमाओ कि पढ़ना चाहिए फरमाए ने सलाहियत नबूयत मौजूद आई ऐलान ना ने फरमाया ए खजीना ईमानिया हूँ मिलती पई है सन 75 दी मैं रात देख आया कोटले जाम मोड़ ते किबला दा एक शागिर्द मौजूद है जंदन आए मौलाना मुश्ताक हुसैन उन्हें दसे भी असा टांक दे वसदे हैं गरा नौरंग दे
अपना बाबू नजफ जाड़े च पढ़ दिया से जाड़ा साहब किबला हज ते गए तदों हज होंदा बहरी जहाज नजरिए त्रै चार महीने लगते हैं उन्हें साकू रस्ता लाया जो फाजल करने वे तो शिया म्याणी लगे वजो डेरा इस्माइल खान त्राए बजे बस चलती है रात दे त्राए बजे रात दे चलती है त्राए बजे दीं दे मुल्तान आ पहुंचती है बारह घंटे का सफर करके मुल्तान शिया म्याणी पहुंचते आसे वो किताब च आए जी सन 75 किबला साहेब ने को हदिया तन दिती है खजीनत ईमान उले उंदी कीमत आई 12 रुपए ते हुंदे विच उआ के किबला साहेब साकू आदे ने जो अकायद याद करो हुंदे च 70 दोक में सुनो जा दिबाजे सबूत तौहीद किबला साहेब तहरीर फरमाए के मर्जी नाल कोई बंदा ई दुनिया ते आया नहीं मर्जी नाल कोई बंदा वैन वज नहीं सकदा गल समझ आई है कायना ना कोई मर्जी नाल आए तो ना कोई मर्जी नाल वेसी उन्हें फरमाए ए भी अल्लाह दे होवन दी दलील है कोई जात है जेड़ी भिजेंदी है कोई जात है जेड़ी वत सदेंदी है ऐ मैं आदरा दा ए मैं किबला कोई रुबाई सुने दा ते तमाम उलमा को सुने दा बड़े अकीदा के नहीं ताब मैं को खुदा का लिखा बस इतना समझो खुदा खुदा है कदीम कायम हयल कयूम है ना इब्तदा है ना इंतहा है इंसान सोचे ते कुछ नहीं बनता रबूबियत दी मंजिल जुदा है खुदा को ताही खुदा मनेदा जो पंज तंदा यो खुदा है किबला साहब दे ज़ईफ शगिर्द तशरीफ खेना किबला आगू लग्या हुआ जिन्हें झंग दे विच तबलीग फरमाए मौलाना मोहम्मद हसन साहब जिन्हें अपने पुत्र आलम बनाए माशाल्लाह अल्लाह तो ज्यादा खैर रहे मैं खुशामदी आदमी नहीं मैं याद रहा सच्चे दा मंगता हाँ सच खेदा कायल सिरुना के कायंदा हाँ खैरात दीती है सैदे मैं कू नतीजा पंचन दिदाइंदा हाँ हे शाही दीती अली दे बचड़े तालिब ना दुनिया ते चाइंदा हाँ हाँ ठावी मखलूक अली दे रब दी मगर मैं नौकर हुसाइंदा हाँ ए आपे मिस्कीन बन गया है मेना दुनिया फजूल दिते मैं उद दुश्मन को ताड़ी रहा है तमगा मैं को बतूल दिते अल्लाह तो ए दीन ए कामिल अकीदे दा किताबे पढ़दा ए दीन ए कामिल है दैन जेंदी इबादत ए फर्ज ऐन जेंदी मिस्कीन सजदा मैं को देदा नमाज पढ़दे हुसैन जेंदी अल्लाह तो आबाद शाद रखे हूँ एक बंद का ना चाहवा ताकसन खुशामद पे करें दे बहरहाल किबला दे खिदमात को कौन शुमार कर सकते बस बे गुलाब दी खुदा जिंदगी दराज करे चंगी मेहनत करें दे पेन देखो ना ईरानी को एक दर्जी मिले जैसा ना हर रजब अली खयात उन्हें कई कई रंग चूं दर्जी ज किताबा छापियन भी ए ईमानदार आ इन सिलसिले इन सिलसिले असा किबला गुलाब अली शाह साहब वास्ते एक किताब ही नहीं छापी हुण सुन से भी हुण छपदी पई है किबला दे नजदीक म्यार ए मजलिस क्या है या गार सुनो चाहूं दे बाद रुबाई ते उंदे बाद मेरा टाइम मुकवेसी मौलाना बशीर मूने साहब दिल शिमला से ते तलहीरी दे बसदे ही वक्त ओ दरस जरा तलहीरी है दारुल मुफीद मौलाना इजाज शागिर से प्रिंसिपलन ते किबला दे शागिर्द ने ओ जा आबाद कीती आई मैं बशीर मूने साहब को अर्ज की किबला दी बात सुनाओ उन्हें फरमाए किबला दे नजदीक म्यार ए मजलिस क्या हा मैं जदा फाजल कीते किबला साहब मैं को इथाई मुलाजमत चाहता फरमाइए भाई बशीर बह के बाले को पढ़ा मैं पढ़े दर आ गया महीने दे बाद हुजीता तालिब इल्म हम मैं मंगिए तनखा नाल मंगिए छुट्टी किबला साहब फरमाए तनखा तदा हाके छुट्टी क्यों मंगनी सही मैं मन्नत मनी यही जदा बरसरे रोजगार थी सा मैं मजलिस करवे सा किबला साहब फरमाए वत दसा मजलिस कै कु पढ़े से जेरे ऊ इलाके दे लोग हन मैं उन दा ना चाहते जिने को किबला साहब जान दे हन किबला साहब फरमाए मजलिस तरी होवे सी मन्नत अदा ना थी सी तवज्जो फरमाइए और ज्यादा मसायब दे फरमाइशा करन आले मुहर्रम ते वनी जेसी ढेर मसायब पढ़ाए अल्लाह दे बंदे नफसियाती जुमले ही मुक गए किताब भी मुक गई है हुन मस्कीन आपो बने सी ते को सुने सी जरा आपो बने सी ते वतो कितन सवाब थी सी हैं अमीन है ता अमानती है बुरे ख्यालन ते ख्यानती है मस्कीन अल्लाह दा फैसला है जो कूड़ मारे ओ लानती है
किबला साहब फरमाए सही मैं केरी या अली अज मदद दवेल है मदद करो ता सना सुनावा ए लफ्ज मैदानी साथ दे सी आप दसो मैं क्या सुनावा तू साडे दर्द दा गदा हा मौला अता करो ता अता सुनावा हर दर्द मैदा दवा तलब है मैं केरी केरी वाला सुनावा आया किबला साहब आगे जवान अली सजा है अल्लाह मैं कोई पुरानी रुबाई याद रिवाई है अली दी उल्फत दा बोर्ड ला कोई जमू नबी को दिखावनी था अली दी उल्फत दा बोर्ड ला कोई जमू नबी को दिखावनी था खुदा ते जे कर यकीन रख दी अमल कोई जे बचावनी था आज झुक था ही जे रोज माशर पीऊ दी इज्जत रखावनी था मिस्कीन आते न मन अली को जे मां को मुजरिम बनावनी था अली तू मत्ता तलब करें दूं अली तू मत्ता तलब करें दूं अली दी नुसरत निसे करें दे अली तू मत्ता तलब करें दूं अली दी नुसरत निसे करें दे असा है हिरस व हवस दे वासी अली ता तकवा तलब करें दे असा है हिरस व हवस दे वासी अली ता तकवा तलब करें दे जे इन ते देखो ता दार ते चढ़ अली दा मीसम खड़ा सदें दे जे इनते देखो ता दार ते चढ़ अली दा मीसम सदा खड़ा सदे दे गाल एहे अली दे हों दे अली दा बूजर सफर पे वें दे असा दा दे कह दे मिलत क्या बैठ गया बूजर नहीं अखिया या अली मैं रबजा पे वें दा ते तुसा ही था वो अली दा शिया दी है निशानी जो अबूजर मिजाज हों दे उन दे कल्बो दिमाग ते भी अली दी सीरत दराज हों दे ए तांग हों दी ये जिंदगी दी जिंदगी दा अदा किवाए उधार थी वे अली दे शिया ते नहीं तवक्को दो मसले हद्दा शिकार थी वे अली दे शिया ते नहीं तवक्को जो मसले हद्दा शिकार थी वे हवा हकीकत दी घुल पई है तो हुन जमाने दा रंग देखो हुसैन बगैर कहीं तशीदे पे पड़दा पे समझ वेसो जो मैं क्या प्या हदा हवा हकीकत दी घुल पई है तो हुन जमाने दा रंग देखो हुसैनियत ते हबीब गिनो यजीद फासिक कु तंग देखो और रजा दी धरती ते आ गए हैं खुदा दे आशिक टंग देखो ओ बाज़मीरो सुजाग थी वो अली दे बचड़े दी जंग देखो हटा के ऐनक बुग्ज वाली दौर दे कई यजीद देखो अजा भी वक्त खुदा प्या दे हुसैनियत को मजीद देखो ओ गाल मैं पूरी करा जा किबला साहब पूछे मुनस एडसा जो मन्नत जो मन्नी हावी ए मन्नत मन्नी हावी जो किथाई मजलिस करे सा या उठाई मजलिस करे सा मुने साहब फरमेंदर दसे दसाए मैं कूं मैं अर्ज की थी किबला मैं ए मन्नत नहीं मन्नी जो उठाई मजलिस करे सा मैं मन्नत मन्नी है जो मजलिस करवे सा फरमाए ने वत ए मन्नत है तो फरमाए ने जामुल अखबार चाओ जामुल अखबार चाओ इन खुतबे के बाद दो चार हदीसा च पढ़े ने तालिबे में इकट्ठा करके वत मसाइब च पढ़े ने मदीने तो टूटे मदीने हज नहीं पढ़ सकया जहरा दलाल करबला आए सत को पानी बंद होए दामी को भुखा त्यासा नवासे रसूल शहीद कर लिता गए फरमाने तेरी मन्नत अदा थी गी ए बाकौल मुने सहदे फरमाने न्याज ए अमीर शाह को देवी जा गरीब सैयद है समझो ए हाई उलमा दे नजदीक मजलिस हुसैन हैं जाकिर है या कोई अदना खतीब है जय को भी एहतराम है उहो अदीब है मिस्कीन हक ते है जो किस्मत ते नाज कर तकु मेरे हुसैन दी मजलिस नसीब है
कोशिश कराए किताब घिन वो तो दर्शन अपने बाले को मैं भी कोशिश करे सा तुसा भी कोशिश कराए जो किबला दी ये जरी किताब है इको दर्शन पढ़ना चाहिए तो पता लगता जो आले मोहम्मद खुदा का शान द मालिक है और जो दलील क्या है अल्लाह दे होवन जा दलील क्या है खुदा तो अगुआ बाद शाद रखे टाइम इतना नहीं जो मैं कम अज थे पिछले पढ़ने वाले थे दरमियान हायल रहा बहरहाल एक परचावनी मेरे जिम्मे लाई गई है तालिब इल्म में हुक्म कीते जो जरूर सुनावी दोस्तों मैं जदा करबला गया ना मजलूम करबला दी जरी दे सामने जेरे लफ्ज नाल मैं परचावन दी आखो तो मैं पेश करा चा हाँ त्वजा आखी तैयार हो वेन ता मंजर सामने रहे मैं सरकार दी बारगाह चार्ज कीते तुस जाए मंजर ते फायज हो नहीं लिख सकदा एहसास तेरा तेरी जग तू सोनी संगत थई जरनैल भिरा अब्बास तेरा काश सारे स्टेज तू मौला अब्बास पूरा पढ़ी जेहा ना तुसा जाए मंजल ते फायज हो नहीं लिख सकदा एहसास तेरा तेरी जग तू सोनी संगत थई जरनैल भिरा अब्बास तेरा तेरा अकबर कोई नहीं भूल सकदा अकबर दा ना चावना सौखा है तेरा अकबर कोई नहीं भूल सकदा हर एक इकदाम है रास तेरा तेरे पाक हते ते असगर हाय हाल किता है प्यास तेरा तेरे पाक हते ते असगर हा ए हाल किता है प्यास तेरा साकु दीन मिले तेरा घर लग गए साकू दीन मिले तेरा घर लग गए एहसान तेरे हन बे पाया वाह हौसला तेरे भेणी दा तेरे कतल ते बाहर नहीं आया वाह हौसला तेरे भेणी दा तेरे कतल ते बाहर नहीं आया कहे ना तू वखरा घर तेरा हा वखरा घर आबाद तेरा तेरे लहन दे बाद है लुट पाए गई भी मौका था सज्जाद तेरा शरीफ वो लुट दा ना चावना सौखा है लुटीवना बहु औखा है अल्लामा हुसैन बाजाला साहब फरमाते रहंदे हैं लुटण वाले दो किस्म दे होंदन कदा ही डाकू लुटेंदन कदा ही फौज लुटेंदी है जदा डाकू लुटन डर डर लुटेंदन जदा फौज लुटे कानून मुअत्तल होंदे मुसलमान रोवन दे ताने न दिते कर जेडी फौज तेरे नबी दे धिया गुवदी लुटे दी आई इना को इल्मा इना दा अब्बा सम गए इना को इल्मा इना दा अकबर मारिया गए शरीफ हो जना खयाम में दाखिल होएन मेरी आका दादी रिवायत करें दिए एदे बे हयान जो बिस्तर सज्जाद को एक जालिम ने छेक दिती है पेशानी दे भार मेरा नफीस मिजाज इमाम जमीन से आए मैं पढ़े ते सुने बताऊं आलिया सैन कुए जय पुत्र को झंडा दिथे मेरी सैन दा एक लगा बे मुआवजा इमामत दसेंदा जो इमामत दी मुआवजत कदन शुरू की दिए पर गिनी किबला साहब दी सादत दरायन जड़ा झण्या होया मेरा मौला सज्जाद ए शिमर मलून ने खंजर बेनयाम कीते चाहंदा हा जो सज्जाद मार छोड़ा जी में आलिया खड़ी है पुत्र दे गल ते गल जरे के दादी न मार जबान हाल नाल बियावरदा मेरा अकबर मार के निवेरे जे मेरा कासे मार के निवेरे जे जाकरी नहीं सिच्ची रिवायत एक जाले मार जड़ा लुटें दा यार रों दा यार आलिया सैन पूछे रों दा क्यों हुई लुटें दा क्यों हुई आते रों दा ही गालू हम मेरे इल्म जे मैं अपने नबी दी धी को भी लुटें दा मेरे इल्म जे मैं अपने नबी दी धी को वला लुटे दा रों दाई गालूआ लुटे दाई गालूआ मैं न लुटा कोई भी आ लुटवेस